Empowered to destroy the Sankirtan movement.
He was empowered to destroy all Mudangas and destroy the Harikatha and Harinam and everything. So when Mahaprabhu heard this, he brought about a disobedience, civil disobedience. And thousands and millions of Navadvipa Dambasis, they joined that movement, and with lights and fire, torches, they came in these places, and they come to the Chankasi Palace. When he heard so many devotees coming, he became afraid, and then he was trying to hide. But then Mahaprabhu, very kind and merciful, he called him, "You are my uncle, no need to hide. I came with a very auspicious request. I want that you should be friend in the future, and the Sankirtan movement should go on for the rest of the Kali Yuga." So he convinced him. First he preached a little bit about being not taking meat and drugs and everything. Then Shankazi agreed that yes, Muslim religion also don't take meat. But we forgot. So Mahaprabhu, after some time, he gave some mercy to him, and then he became very friendly, and he declared that in the future there will be no problem, no barrier for the Sankirtan movement. That was 500 years ago, and still today we can do Sankirtan without any obstacles. So the value of this place is a very amazing place. If you are lucky, you can put your head on one branch. And if you have a very great mission in this world, if you have a great mission in this world, where you have to, because preaching means there will be some hostility, some counteraction. It could be from anyone, could be from Muslim, could be for anyone. So if you can get the mercy of Chankazi here, he will take you down to his somebody's feet. He will take you down by mind, and he will sit you there, and he will put Savacha around you. He will put helmet, he will give you weapons, and he will protect you. And when you will come out from there, you will be completely empowered to preach all over the world without any hesitation, and we have no fear or anything. So this place can give this kind of mercy. This place can give this kind of mercy, a complete protection for those who want to preach. Remember Prahlad Maharaj, he was harassed by his father. What was his fault? His only fault is that he was preaching, but he was completely protected. So this protection, you have come here to get this protection. Those who want to preach all over the world, in Europe, America, Australia, anywhere, India, they can be here, get the mercy of Chankazi. He will give you all weapons and all protection, kavacha and anything. Then you will come very blissful and very empowered, and then you can preach all over the world. I have experience of this. I am not talking in the wind. I should go to China. Yes? Everybody go to China now. Now you can go and China and you can chant the holy name and completely destroy the coronavirus. And corona will become karuna. Kripa Karo means I want mercy. So you will get karuna mercy there. Virya, not by virus. So you are very fortunate here. You pray to Chankazi to give you his mercy for preaching all over the world. Thank you very much. Hare Krishna. Hare Bol, Hare Krishna. Hindi. Sabke haath utha kar bolo. Bolo Hare Krishna. Hare Krishna. Hare Krishna. Krishna Krishna. Hare Hare. Hare Rama. Hare Rama. Rama Rama. Hare Hare. Apna sahib basi bolun. Sab log baith jao, sabke sab. Everybody sit down. Everybody sit down. Sahib basi bolun.
ভগবান কৃপা করে ছায়া দিয়ে দিয়েছে, ঠাকুর জি কৃপা করে ছায়া দিয়ে দিয়া হয়। সবাই বেশি করে বাংলায় কথা হবে, হিন্দিতে কথা হবে, আর হিন্দি মে কথা হয়ে বাংলা মে ভী হয়ে সবকে সব বেড যাও, এভরিবডি সিট ডাউন, এভরিবডি সিট ডাউন, সবাই বসি পড়ো, সব লোক বেড যাও সবকে সব। यहाँ का धूल कोई साधारण धूल नहीं है। हाँ, महाप्रभु अपना भक्तों के साथ में यहीं पर कीर्तन करते करते आए थे, उनका सारे चरण धूल यहाँ पर पड़ा हुआ। महाप्रभु अपना भक्तों के साथ में यहाँ पर आए थे, सब चरण धूल यहाँ पड़ा हुआ। उत्तम प्रभु जी आ जा बंगला बोल, उत्तम उत्तम इधर आ जा। अपोम ज्ञान तिमिराम ज्ञानांजन सलाकिया বলো হরে শ্রী কৃষ্ণ চৈতন্য প্রভু নিত্যানন্দ শ্রী অদ্বৈত গদাধর শ্রীবাসাদি গৌর ভক্ত বৃন্দ সবাই একসাথ মে বলো হরে কৃষ্ণ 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 হরে হরে ভুলতো হরে রাম হরে রাম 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 হরে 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 বার জোর করে বলো বলো হরে কৃষ্ণ সব বেড়িয়া সবকে সব হরে বসিয়া সবকে কেসে করে সব বেড়িয়া সবকে সব কোই খাড়ে না কামা সব বসিয়া। হম লোক গুরু বৈষ্ণব কে আনুগত্য মেয়ে শ্রী ধাম মায়াপুর পরিক্রমা করতে করতে अभी जिस स्थान पर उपस्थित हुए हैं, ये स्थान का नाम चात कार्य स्थान है, है? ये जो पेड़ देख रहे हो, ये पेड़ कोई साधारण पेड़ नहीं, ये पेड़ को श्री चैतन्य महाप्रभु अपना हाथों से ही ये वृक्ष को उन्होंने लगाया, इसलिए ये पेड़ कोई साधारण पेड़ नहीं। मतलब जिस समय अपना सब हिंदी बुझते बच्चे बंगाली में आ रहा टीवी देखे देखे सब सब चिंता नहीं ठीक है। महाप्रभु जब अपना भक्तों के साथ में हरि कीर्तन उन्होंने शुरू किया, महाप्रभु खुद प्रचार किया और नित्यानंद और हरिदास ठाकुर को भी बोले, बोले सुना सुना नित्यानंद सुना हरिदास अमर आज्ञा सर्वत्र कर प्रकाश प्रति घरे घरे किया माग यही भिक्षा बोलो कृष्ण भज कृष्ण कर कृष्ण तो बोलो कर कृष्ण भिक्षा अपने सब गुस्से करते। इसलिए उन्होंने बोले घर घर में जाओ, उन्होंने किसको भेजा है, बोले नित्यानंद प्रभु हरिदास ठाकुर श्रीवास इस सब भक्तों को भेजा है। विशेष करके उन्होंने दो व्यक्ति को विशेष करके भेजा, बोले किसको किसको भेजा, एक श्री नित्यानंद प्रभु और एक हरिदास ठाकुर, ये दो व्यक्ति को विशेष करके भेजा। यहाँ पर प्रश्न होता है, महाप्रभु का तो बहुत सारे परिकर लोग थे, लेकिन उन्होंने ये दो व्यक्ति को क्यों घर घर में भेजा, प्रति घर घर में जा करके भिक्षा दाल चावल सब्जी भिक्षा नहीं, बोले घर प्रति घरे घरे किया माग ए भिक्षा, उन्होंने तीन चीज को भिक्षा मांगने के लिए बताए। हमें तो बांग्ला बोल दी थी, तीन बोले प्रति घरे घरे किए तीन तीन जिनसे भिक्षा कर रहे, बोले की बोले बोलो कृष्ण, यदि बोलता है ना तो बोले कृष्ण ही बोल रहे, भज कृष्ण यदि भजन करता है तो बोले कृष्ण ही भजन कर रहे, अरे करो कृष्ण शिक्षा ससा वाले किरा वाले करो कृष्ण शिक्षा प्रभु जी सुचा बैठे पर, इसलिए करो कृष्ण शिक्षा। अगर कुछ शिक्षा लेना है यदि किसी जीवन में शिक्षा नहीं तो है केवल कृष्ण भक्ति के ही शिक्षा जीवन में प्राप्त ग्रहण कर दे। इसलिए उन्हें तीन चीज उन्होंने बोले घर घर में जाकर भिक्षा करो, किसको किसको भेजा, एक नित्यानंद और एक किसको भेजा हरिदास ठाकुर, बोले ये दो व्यक्ति को क्यों भेजा, कारण क्या है। तो प्रभुपाद इसका पीछे बड़े रहस्य बताते हैं। पहला कारण बताए कहते अगर ये नित्यानंद प्रभु को मैं घर घर में भेजता हूँ, अगर नित्यानंद प्रभु कौन, बोले श्रेष्ठ ब्राह्मण घर में ये जन्म हुए, अगर नित्यानंद प्रभु जाएंगे घर घर में भिक्षा करने के लिए, लोग ये सोचेंगे भक्ति भैया किसको करनी चाहिए, बोले भक्ति तो वही कर सकते जो बड़े घर में जन्म हो, साधारण लोग तो भक्ति नहीं कर सकते। खैर उन्होंने हरिदास ठाकुर को भेजा, उन्हें सोचा अकेले केवल हरिदास ठाकुर को मैं भेजूंगा, दुनिया सोचे कि भैया ये भक्ति किसका, बोले मुसलमान का धर्म है, ये छोटे जाति का लोगों का धर्म है, ये बड़े जातियों का धर्म नहीं। इसलिए उन्होंने क्या किया, दो व्यक्ति को भेजा, नित्यानंद प्रभु हरिदास ठाकुर को भेजा, भेज करके उन्होंने शिक्षा दिया कृष्ण भजन में जात पात कुछ ना कोई, हरि का भजा सो हरि का होई, इसलिए जात पात हरि का भजा सो हरि का होई, अतएव
कृष्ण भजन नाही जाती कुलादी विचार जय भजे सही बड़ा अभक्त ही विचार कृष्ण भजन नाही जाती। अरे आगे बोलो बांगाली कृष्ण भजन नाही जाती कुलादी विचार कृष्ण भजन तो कोनो जाति बोले कोनो विचार नहीं। इसलिए उनने दो व्यक्ति को भेज करके बोले भगवत भक्ति सभी कर सकते हैं। इसलिए देखो इसका फल स्वरूप क्या है यहाँ पर ब्राह्मण क्षत्रिय वैश्य शूद्र और ब्रह्मचर्य वानप्रस्थ गृहस्थ संन्यास देखो सबके सब आज यहाँ पर है। सबके सब यहाँ पर होकर क्या कर रहे हैं गीताई गौर ब्रह्मानंदे सबके सब यहाँ पर आज भजन कर रहे हैं। इसका एक कारण बताए दूसरा कारण बताए तो ये नित्यानंद हरिदास ठाकुर को क्यों भेजे देखो नाम एक बोलती बांग्ला हिंदी दो भाषा ही बोलो ये बोलार पर ना जिज्ञासा कर वो तुम्हारे की सुन ले इन्हीं नित्यानंद प्रभु हरिदास ठाकुर को कहना बातें चले ये कथा बोलने के बाद फिर मैं पूछूंगा ये दो व्यक्ति को क्यों उन्होंने घर घर में भेजा और जो नहीं बोल पाएगा खड़े कर दूंगा बिजनेस में। अभी उन्हें नित्यानंद हरिदास ठाकुर को भेजा बोले दूसरा कारण किया बोले दूसरा कारण उसका बताए कहते श्री नित्यानंद प्रभु कौन है बोले ये अनंत कोटि विश्व ब्रह्मांड का ये मूल कारण है। इसलिए कहते हैं नित्यानंद प्रभु कौन बोले शंकर समय कानो तो साई गर्भो दसाई पयब्धि साई सतला स नित्यानंदा के रामम शरणम प्रपति जो नित्यानंद प्रभु है इनसे जितने सारे विष्णु प्रकट होते हैं। इसलिए एक ब्रह्मांड नहीं अनंत कटु विश्व ब्रह्मांड का जो सृष्टि करता कौन श्री नित्यानंद प्रभु। हरिदास ठाकुर कौन है कहते श्री श्री हरिदास ठाकुर कौन है श्री ब्रह्मा जी। ब्रह्मा जी कौन है ये दुनिया को सृष्टि करने वाले ये 14 ब्रह्मांड को सृष्टि करने वाले। इसलिए ये दो व्यक्ति को भेजा बोले क्यों भेजा कारण क्या बोले कारण ये है नियम है जो सृष्टि करता है उसका कर्तव्य है बच्चों को पालन करना। इनका कर्तव्य जगह तो पालन करना पालन कैसे करे क्या खिला पिला कर दे बोले नहीं ये तो गधे सुअर कुत्ते भी खाते पीते हैं लेकिन असली जो पालन है कृष्ण भक्ति दे करके जो पालन है ये असली पालन है। इसलिए उन्होंने ये दो व्यक्ति को बोले तुम जगत का सृष्टि करने वाले तुम दो नहीं हो इसलिए घर घर में जाओ और क्या बोलो जीवों को कृष्ण भक्ति की शिक्षा दो। ऐसे नहीं ये दू जन के पाठा ले दू जन हो लो विश्व ब्रह्मांड सृष्टि करता नियम हो जो जन्म दिवे तादर कर्तव्य हो लो तादर पालन को लाओ कर्तव्य की कर पालन करवे ये बोले खावा दावा दिए बोले ना तादर यदि कृष्ण भक्ति दिए यदि तादर पालन करा जाए ऐसा ही हो लो प्रकृत पालन ऐ दिन दू जन के पाठा ले। और तृतीय कारण पाठा इसका तृतीय कारण बताते हैं कहते नित्यानंद प्रभु हरिदास ठाकुर को क्यों भेजे दरवाजा दरवाजा पर कारण किया है कहते इनको भिक्षा मांगने के लिए भेजा किसलिए भेजा अरे बोलो जोर से भीख मांगने के लिए। पर भीख कौन मांगता है जो दरिद्र है जो दरिद्र व्यक्ति भूखे व्यक्ति हो तो भीख मांगते है ना लेकिन नित्यानंद तो बोलता अनंत कोटि विश्व ब्रह्मांड का मालिक ही है ब्रह्मा तो ये दुनिया को सृष्टि करने वाले ये दोनों का साधारण नहीं है तो ये किस चीज की भिक्षा करेंगे। इसलिए जो जितने बड़े व्यक्ति हो ना उसको उतना बड़ा भिक्षा देनी चाहिए। इसलिए उनने कोई छोटे मोटे चीज को भिक्षा करने के लिए नहीं गए है किस चीज को भिक्षा करने के लिए गए बोले कृष्ण भक्ति की कृष्ण नाम को भिक्षा करने के लिए गए कृष्ण को ही भिक्षा करने के लिए गए। जो जितने बड़े व्यक्ति हो उसको उतना बड़ा भिक्षा देना पड़ता है। और अर्थ लो ये जब तो बड़े व्यक्ति ताके तब तो बड़े भिक्षा जीता है भिक्षा लोग की करे हाथ पाता है या तो साधारण व्यक्ति नहीं अत मेरा साधारण वस्तु भिक्षा मांगते जाए नहीं कृष्ण के साक्षात भिक्षा मांगते किए थे है। इसलिए जब महाप्रभु अपना भक्तों को साथ में कीर्तन करते थे और एक समय महाप्रभु का सारे भक्त लोग इधर मिल करके भगवान के नाम कीर्तन कर रहे थे एक बार हाथ उठा करके बोलो बोलो हरे कृष्णा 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 हरे अब जोर से बोलो हरे राम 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 अरे क्या जोर से बोलो उसी समय था मुसलमान का राजत्व यही पर चांद कांजी है यही पर रहता चांद काजी रहता था एक मुसलमान का था है। आपको पता है मुसलमान लोग हिंदू धर्म को देख नहीं सकते हैं अरे क्या हरे कृष्ण कर रहे हो है हरे कृष्ण नाम तो उच्चारण कर रहे हो काजी ने किया
भक्तों का जो मृदंग था ना, जो देख रहे जो ढोल की मृदंग, उनने तोड़ दिया। तोड़ दिया तो भक्त लोग जाकर के महाप्रभु से शिकायत किया, बोले प्रभु हम कीर्तन कर रहे थे और इन लोगों ने हमारे मृदंग तोड़ दिया। ये मृदंग कौन है? श्री बलदेव प्रभु है। ये कौन है? श्री बलदेव प्रभु दाऊ भैया है, नित्यानंद प्रभु साक्षात है। ये साधारण कोई वस्तु नहीं, ये भगवत स्वरूप है। महाप्रभु तो सुनकर इतना क्रोधित हो गए, बोले मेरे भक्तों का मृदंग तोड़ दिया, उसको मैं मजा चखा दूंगा। महाप्रभु ने बोले देखो सबके सब इकट्ठे हो जाओ, सबके सब इकट्ठे होकर के हाथ में दो दो दिवड़ी, दिवड़ी जानते हो? पहले ये दिया सत्य नहीं होता था, एक लकड़ी के अंदर में कपड़ा लगा करके उसमें तेल डाल करके तेल डाल उसको जला, मसाल क्या मसाल मसाल है, इसलिए मसाल दो दो लेकर के सबके सब आना, सबके सब ये चांदी का आज करने, आज हम सबके सब आक्रमण और सारे तो सारे भक्त लोग एकत्रित हो गए। एकत्रित होकर के उसी समय स्वर्ग से देवता लोग भी आ गए, वैकुंठ से भी भक्त लोग आ गए, गोलोक वृंदावन से भी भक्त लोग सबके सब आ गए और उनको सबके सब कहते वृंदावन दास ठाकुर कहते हैं। इसलिए वृंदावन दास ठाकुर कहते हैं सबके सब चार चार हाथ हो गया, कितने कितने हाथ? दो हाथ में दो देवड़ी और दो हाथ में कीर्तन और मजीरा बजा रहे मृदंग, भाई चार हाथ रेस हो गया। चार हाथ वाले तो वैकुंठ में रहते हैं, क्योंकि जो धाम अपरा धाम है, यदि ये वैकुंठ भी यहीं पर प्रकट हो गया। सबके सब हरि कीर्तन करते करते आ रहे थे, लेकिन उसी रात को क्या हुआ, श्रीमान चैतन्य महाप्रभु सख्त नरसिंह भगवान बन करके उसको घर में चले गए और जा करके बोले तुमने मेरे भक्तों का मृदंग थोड़ा आज करे हृदय रूपी मृदंग को तोड़ डालूंगा। उन्होंने बैठी गए उनको छाती के ऊपर बैठ गए, बैठ करके तेरे को मजा चखा दूंगा, उसकी छाती में नख को बाहर दिए और उन्होंने देख करके तो डर गए भगवान, बोले प्रभु मैं कभी आपका कीर्तन में कभी मना नहीं करूंगा, मेरे को माफ कर दो, मेरे को माफ कर दो। जब महाप्रभु यहाँ पर भक्तों के साथ में आए, बोले सारे पेड़ पौधा को तोड़ना फोड़ना शुरू करो, सारे पेड़ को उन्होंने तोड़ना फोड़ना करना शुरू कर दिए। भाई तू कहाँ पर निकलो? और काजी तो डर तुम्हारे कहाँ पर रहा था, घर को अंदर से निकलने के लिए उसने हिम्मत नहीं हुआ। महाप्रभु बोले जल्दी जल्दी निकलो मामा जी, तुम कहाँ हो? अरे बड़े कष्ट से जब निकले, इतने में उन्होंने महाप्रभु का चरण में गिर पड़े, गिर करके बोले प्रभु मेरी अपराध हो गया, माफ कर दो, मैं कभी ऐसे गलती कभी नहीं करूंगा। मैंने रात में ये स्वप्न देखा, बड़ा भयंकर कहां से प्राणी आ गया, आधा शेर और आधा इंसान, और मेरे छाती के ऊपर बैठ गया, बोले तेरी छाती फाड़ दूंगा। देखो अभी भी मेरे छाती में निशान है, अभी भी मेरे छाती में निशान है, देखो ये दाग बड़ा हुआ मेरे छाती पे। और उन्होंने बोले देखो प्रभु जी, आज से मैं आपका भक्त बन जाता हूँ, गले में कंठी तिलक लगाऊंगा और मेरे वंश में जो कोई आएगा सबके सबको मैं बोलूंगा सबके सब भजन करे, अगर मेरे वंश में कोई भजन नहीं करेगा उसको मैं त्याग दे दूंगा। अभी भी उनकी परंपरा में उनका जो पुत्र पौपुत्र रूप में अभी भी यहाँ पर कोई खड़े होंगे मुसलमान, आप लोग देखोगे मुसलमान होते हुए भी सब तिलक कंठी माला पहनते हैं, ये सबके सब भगवान की भक्ति करते हैं। इसलिए यही चाहत काल जब अपना शरीर छोड़ा विदाई गौर जब उन्होंने शरीर छोड़ा महाप्रभु केवल जीवन में उन्होंने दो व्यक्ति को अपना गोद में उठा करके समाधि दिया, जिसको एक तो ये चांद काजी को और जिसको हरिदास ठाकुर को। लगता है तुम लोग तो बड़े बड़े पंडित बैठे हो। श्री हरिदास ठाकुर को गोद में लेकर के ये दो व्यक्ति को उन्होंने अपना हाथों से समाधि दिया, महाप्रभु उनको यही पर समाधि दिया। इसी समाधि के ऊपर में जो पेड़ देख रहे हो महाप्रभु, ये चंपक वृक्ष है, एक लठिया लेकर के उन्होंने उसको गाड़ दिया और गाड़ दिया तो ये वृक्ष देखो कितने सुंदर, महाप्रभु का हाथ में ये लगाया हुआ वृक्ष है, इसमें महाप्रभु का हाथ लगा है। कहते वृंदावन के वृक्षों को मरण ना जाने कोई, और डाल डाल और पत्ते पत्ते में श्री श्री गौर गौर है, श्री गौर परमानंद है। इसलिए ये यही वृक्ष है। अभी प्रश्न है, कहते भैया जब तक तथा चैतन्य हरि तथा वो चैतन्य लीला पूछी जाए, जिसको हम श्री महाप्रभु का शत्रु रूप में देख रहे हैं, क्या तो शत्रु नहीं, एक तरफ से दूसरे तरफ में दिखने के लिए लगता शत्रु है, लेकिन दूसरे तरफ से ये कौन है? बोले चैतन्य लीला पुष्टिकारी, ये सब के सब महाप्रभु लीला का पुष्टि करने वाले। अगर ये चांद काज नहीं होता इतना लीला हो सकता था? अगर जगाई माता नहीं होता महाप्रभु का महिमा कैसे प्रकाश होता? कहते ये पूर्व जन्म में कौन थे चांद काज?
बोलो सब क्यों बोले कौन थे कंस। ये पूर्व जन्म में कृष्ण लीला में जो कंस है ना वही कंस ही कंस कृष्ण का क्या लगता है इसलिए वही कंस ही अभी द्वापर युग में वही कृष्ण जब आए वही कंस ही उन्होंने श्री श्याम कांति बंद करके आए और उन्होंने महाप्रभु लीला में व्याघात नहीं उन्होंने व्याघात करके महाप्रभु का महिमा को जगत में प्रकाश करने के लिए उन्होंने ये लीला को उन्होंने प्रकाशित किया है। इसलिए देखो एक समय अभी अभी महाराज जी एक अच्छी बात बता रहे थे। देखो जब प्रचार करने के लिए जाओ ना कभी कभी बड़ा बड़ा विपत्ति आती है। प्रचार करने के लिए जाओ आप कोई अगर कोई शराब पिए जुआ खेले लड़कीबाजी करे गंदे काम कर देना दुनिया कुछ भी नहीं बोलेगा लेकिन थोड़ी सी कंठी तिलक लगा दो अगर बच्चा अगर जुआ खेलता है शराब पीता है बोले घर घूम बच्चा तो आराम से हो रहा है लेकिन अगर गले में कंठी तिलक लगा ले तो बोले ये कोई तेरी उम्र है भजन ये अभी से तुमने ये कंठी वाला तिलक तुमने अभी से क्या धारण कर लिया ये कभी तेरा भजन करने का उम्र है। इसलिए भक्ति जगत में बड़ा बाधाएं इसलिए बोले सत्यम सत्ने न विज्ञानानी सहस्रेण तथा तप भिख न अभितेन गोविंद कहते अगर कोई सच बोलो सौ विघ्न है अगर आप तपस्या करो हजार विघ्न है बोले भिख न अभितेन गोविंद अगर कृष्ण की भक्ति करने के लिए जाओ ना प्रतिष्ठेप स्टेप में त्रिपति अगर पत्नी अगर थोड़ी सी भजन में आ गया बोले कौन से बाबा के चक्कर में तो पड़ गई अगर पति अगर भजन में आ गया ना पत्नी को पता चले बोले क्या दिन भर माला लेकर बैठ जाते हो कोई काम धाम ही नहीं करे काम धाम नहीं दिन भर तुम माला लेकर बैठ जाती हो ये भक्ति जगत में प्रतिष्ठेप स्टेप में बोले भक्ति मार्ग यह कोटी कंठ गुरु था भक्ति का जो मार्ग है करो कंठ युक्त है इसलिए उपनिषद कहता है जो भक्ति की धारा है हजार हजार बाधाएं भक्ति धारा में इसलिए लेकिन जो भक्ति करने के लिए प्रचार करने के लिए ये बाधा आएगा। देखो इसलिए प्रभुपाद कहते हैं ये मत समझो भक्ति का जो धारा ध्यान देकर सुनो ये मत समझो भक्ति का धारा फूलों के ऊपर मुझे चल करके जाते नहीं ये भक्ति धारा बड़ा कठिन धारा है और भक्ति धारा मतलब क्या है क्योंकि भक्ति धारा कोई कायरों का रास्ता नहीं किसी कायरों का रास्ता नहीं सूर वीरों का मार्ग ये भक्ति मार्ग है। जैसे कि सूर वीर जब युद्ध करता है ना जितने उसके ऊपर में आघात आता है उतना उसका खून उबलता है शरीर में इतना ताकत आती है इतना ताकत आती है और ज्यादा जोश आता है भजन करने के लिए। ऐसे नहीं एक प्रहार गिर गया तो पीछे हट जाओ भक्ति में पीछे हट जाओ नहीं कहते भैया ये कायरों का मार्ग है ये नहीं ये सूर वीरों का मार्ग है। इसलिए यहाँ पर नित्यानंदपुर का सर भी फोड़ दिए। इसलिए जिन जिनियों ने भक्ति किए ना ये मत समझो भक्ति प्रचार और प्रसार करते समय कोई बाधा नहीं आए लेकिन बहुत सारी बाधा आए हैं। मीराबाई का नाम सुने हो जब उसने भजन किया सारा दुनिया उसका विरोध हो गए पति देवर जेठ ननद लेकिन दुनिया में किसका नाम हो रही है बोलो मीराबाई के नाम हो रहे अगर मीराबाई भजन छोड़ देती तो उसको दुनिया में नाम होती क्या नहीं पूछते। इसलिए लेकिन भक्ति में जो विरोध करता है जैसे कंस ने विरोध किया जैसे रावण ने विरोध किया अभी भी उसका पुतला जलता है पुतला जलता है कि नहीं अभी भी रावण को ना मथुरा में मार मार कर तो रावण बनता है चंडल लेकर के पीछे पीछे मारते मारते जाते हैं और अभी भी उसका पुतला तो अभी भी उसका पुतला को जलाया जाता है। बोले क्यों बोले भक्ति मार्ग में जो बाधा देते है ना उसी समय मर गया नहीं सारा जिंदगी भर मरते रहोगे सारा जिंदगी भर मरते रहोगे और सारा जिंदगी भर के पुतला जलता रहेगा अगर भक्ति मार्ग में तो अगर कोई बाधा दोगे तो लेकिन भक्ति मार्ग में अगर मदद करोगे अगर भक्ति का सारे बाधाओं को लेकर के अगर भजन करोगे ना जीवन में विभीषण का नाम हो रहा है ना विभीषण का नाम हो रहा है कि नहीं मीरा की नाम हो रहे कि नहीं प्रहलाद का नाम हो रहा है कि नहीं बोले क्यों भक्ति मार्ग में आकर के उन्होंने तुरंत तैयार करके भजन किया इसलिए दुनिया में इनकी पूजा हो रही है। इसलिए ये चीज को याद रखो भक्ति में अगर कोई भी बाधा है डरना नहीं भक्ति में आगे बढ़ते रहना दुनिया तो बाधा देगा ही लेकिन टोंट तैयार उस विषय में कोई भ्रक्षेप नहीं करनी चाहिए। महाराज जी और एक बात बता रहे थे अभी चाइना में कोरोना आ गया क्या आ गया अभी बीमारी आ गई ना इसलिए लेकिन ये बीमारी कैसे सही होगी देखो इसलिए पुराण में एक श्लोक आया है
मधुरम मधुरम मेतत मंगलम मंगलानाम। भगवान का जो नाम है ना ये मधुर से भी मधुर है, ये मीठा से भी मीठा और मधुर मंगलम मंगल से भी मंगल है। पुराने में एक श्लोक आया आदि व्याधिश्च, कहते भगवत नाम से याधि व्याधि विपत्ति और जितने उपद्रव है कहते भगवत नाम से समाप्त हो जाता है। देखो मैं एक गांव का बच्चा हूँ, हमारी गांव में जब कोई महामारी कोई विपत्ति आती थी, महामारी बड़ी बड़ी कोई विपत्ति आती थी ना, हमारे गांव के लोग क्या करते थे, ये मृदंग लेते थे और मजीरा लेते थे। ये हमारी गांव की कथा है, ये सबके सब लेकर गांव गांव में ये हरि कीर्तन करना शुरू करते थे। लेकिन जब ये हरि कीर्तन करते थे धीरे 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 जो भगवान का जो नाम करो तो कितना मंगल भवन मंगलहारी। जानता हूँ ये जो श्लोक कहाँ की श्लोक है, रामायण। गोस्वामी तुलसीदास जी कहते रामायण का प्रारंभ में ये श्लोक को बोल रहे हैं, मंगल भवन बिहारी। इसलिए भगवत नाम से कहते जितना दुख कष्ट है, जो करुणा आई ना कहाँ पर चाइना में, अगर वहाँ पर सबके सब तो धीरे से वेजिटेरियन हो ही कर गई, मना करती है मांस खाने के लिए, अगर सबके सब ये हरि कीर्तन करना शुरू कर देना, हरि कीर्तन से जितने आदि व्याधि बीमारी है वो सब के सब नष्ट हो जाएगा ये भगवत नाम से। इसलिए बड़े दृढ़ विश्वास करके अगर आप लोग भी चाहते हो करुणा यहाँ पर नहीं आए, आए करुणा। करुणा क्या है, करुणा कुरुमयी करुणा मरते सनत सनातन वर्णित चरिते। करुणा आए महाप्रभु की प्रेम की बाढ़ रूपी करुणा आ जाए, जैसे यहाँ पर महाप्रभु का प्रेम की बाढ़ रूपी करुणा यहाँ पर आ गई। लेकिन कुछ लोग डर से नहीं आए, बोले क्यों, बोले वहां पर बहुत सारे लोग होंगे फिर करुणा नहीं पकड़े। कुछ लोग डर से नहीं आए, नहीं यहाँ पर आने से ना जितने तुम्हारे सारे बीमारी है सारे बीमारी से मुक्त हो करके जाओगे, क्योंकि भगवान का नाम जो है सार सब तो बीमारी को नष्ट कर देते। देखो एक समय साइंटिस्ट ने रिसर्च किया है, क्या रिसर्च किया, बोले भैया भगवान का नाम लेने से क्यों शांति और आनंद मिलता है। देखो एक समय उन्होंने तीन ट्रे लिया, तीन ट्रे में जो साबुत मूंग दाल, उन्होंने तीन ट्रे में साबुत मूंग दाल डाल दिया और थोड़ी थोड़ी उसमें पानी देकर के तीनों अलग जगह पर रख दिया, और एक जगह तो साधारण जगह पर रखे, दूसरे जगह पर ये हरे कृष्ण महापुरुष का क्यासिक चला दिया, तीसरी जगह पर जो रक म्यूजिक चला दिया। बोले देखते हैं इसमें क्या अफेक्ट होता है। तीन दिन बाद में देखा जो साधारण जो ट्रे पर रखा था जहाँ पर वहां तो मूंग दाल की अंकुर आई, लेकिन जहाँ पर ये हरे कृष्ण महामंत्र चल रहा था ना दो तीन गुना ज्यादा दाल की अंकुर आई, और जहाँ पर ये रक म्यूजिक चल रहा था वो पेड़ में आई नहीं, वो पेड़ मर गया, वो मर गया। इसलिए कहते अगर भगवान का नाम का जप करोगे ना, भगवान का नाम में इतनी शक्ति है, इतने बीमारी दुख कष्ट को प्रभु का नाम संपूर्ण रूप में नष्ट कर सकती है भगवान की ये नाम। देखो अब मैं प्रत्यक्ष प्रमाण दिखाता हूँ, हमारे के राधानाथ प्रभु रहते हैं नोएडा में, क्या उनको पिताजी को ये कैंसर हो गया, डॉक्टर ने जवाब दे दिया 6 महीना में तुम शरीर छोड़ने वाले। उनने देखा भैया जब 6 महीने नौकरी कर रहे थे, जब 6 महीना मरना है नौकरी करके क्या करना, उन्होंने रिजाइन दे करके घर में आए और दिन में एक एक लाख हरिनाम करना जप किया। यानी तो कितना दिन तक जिंदा रहे, 16-17 साल तक जिंदा रहे। इसलिए 16-17 साल तक जिंदा रहे क्यों, भगवान का नाम किया है। इसलिए आप लोग सबके सब दृढ़ विश्वास पूर्वक क्या करो, हरे कृष्णा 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 हरे हरे, हरे राम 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 हरे हरे, हरे कृष्णा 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 हरे हरे, हरे राम हरे राम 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 हरे हरे, हरे कृष्णा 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 हरे हरे, हरे राम हरे राम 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 हरे हरे हरे। श्री सिद्धार्थ महाराज जी आपको भी बहुत कुछ कुछ अच्छे अच्छे करना है। श्री सिद्धार्थ महाराज
बोलो सचिनंदन गौर हरि की जय। बोलो श्री चांद काजी की जय। परिकर गौर हरि की जय। এখন পর্যন্ত মহারাজ বাংলা ও হিন্দিতে কথা বললেন, আমি এখন বাংলা হিন্দি বা ইংরেজিতে তিন কথা বলি। হ্যাঁ মিট থেকে এটা লাফড়া মারিছি। আচ্ছা শোনো, মহারাজ জি ने बड़ी अच्छी अच्छी बातें बतलाई। महाराज जी का उच्चिष्ट ग्रहण करते हुए जो एक बातें जो स्मरण आई उसको कहने का प्रयास करता हूँ। सो मिक्सिंग हिंदी एंड इंग्लिश बिकॉज मैनी इंग्लिश ऑडियंस इज ऑल्सो देयर। पूज्यपाद महाराज एक्सप्लेन वेरी डिटेल अबाउट द ग्लोरीज ऑफ होली नेम एंड द ग्लोरीज ऑफ दिस स्पॉट समाधि ऑफ श्री चांद काजी द डियर एसोसिएट ऑफ श्री चैतन्य महाप्रभु। तो देखो महाराज जी ने अभी हरि नाम की महिमा का वर्णन किया, मैं इसे आरंभ करता हूँ। जो कहा बिल्कुल शास्त्र सम्मत बात को कहा। क्यों बताया ना, हरि नाम धारण करने से सब प्रकार की आदि व्याधि सब चली जाती है। श्रील भक्ति विज्ञान भारती गोस्वामी महाराज जी एक बात कहते थे, जब भी कोई उनके पास आकर पूछता महाराज आप अस्वस्थ हैं, आपको कुछ ज्वर हो गया, आपको कोई औषधि ला दें, तो महाराज जी एक श्लोक उच्चारण करते थे सब समय। महाराज जी कहते थे, इदम शरीरम शतसंधि जर्जरम पत्यत पष्टम परिणाम देशलम किम औषधम पृच्छम दूर मरम दूर मते निरामायम कृष्ण रसायन ते। महाराज जी बतलाते थे एक नल में प्लम्बरिंग में कहीं पर एक छोटा सा जॉइंट आ जाता है तो वो कितना वीक हो जाता है ना? और ये शरीर में कितने जॉइंट हैं, वो थे इदम शरीरम शतसंधि जर्जरम, यहाँ पर 100 जॉइंट हैं, चारों तरफ से जॉइंट ही जॉइंट है शरीर में। और कैसे इसके साथ साथ ये कब पतन को प्राप्त हो जाए इसका भी कोई भरोसा नहीं। इसलिए किम औषधि पृथ्वी मूर दुर्मते, हे मूर्ख बुद्धि वाले इसकी औषधि पूछते हो, इसकी दवाई पूछते हो, इस वायरस का कोई वैक्सीन पूछते हो। तुम्हारा जी बोलते हैं निरामयम कृष्ण रसायन पे, सब समय कृष्ण रसायन को पान करना है। कृष्ण नाम रूप गुण लीला और उनके परिचय का गुणगान, यही इसकी औषधि है और कोई औषधि नहीं है, इसी का ही पान करना चाहिए। श्रील भक्ति विज्ञान भारती गोस्वामी महाराज ही ऑलवेज यूज टू अटर वन श्लोक इफ एनीवन आस्किंग अबाउट हिज हेल्थ एंड इफ एनी ही इज गोइंग टू विजिट समवन इन हॉस्पिटल एंड अदरवाइज। सो ही इज ऑलवेज सेइंग दिस श्लोक व्हिच सेज इदम शरीरम शतसंधि जर्जरम, दिस बॉडी हैज मोर देन 100 जॉइंट्स, एवरीवेयर इज अ जॉइंट फ्रॉम द हेड टू टो, एंड ऑल्सो दिस जॉइंट कैन ब्रेक एनी डे, एंड यू फुलिश माइंड आस्किंग वॉट इज द वैक्सीन एंड वॉट इज द मेडिसिन फॉर दिस, देर इज नो अदर मेडिसिन एक्सेप्ट कृष्ण रसायन द रस ऑफ कृष्ण नाम रूप गुण एंड लीला नेम फॉर्म क्वालिटीज एंड पास टाइम, देर फॉर टू गेट रीड ऑफ एनी काइंड ऑफ डिजीज बॉडी डिजीज और माइंड डिजीज द बेस्ट मेडिसिन इज what hari naam, but we can consider, we can think that we are chanting hari naam every day 16 rounds, but right now the hari naam what we chanting is offensive and also as a duty, not spontaneous attraction, not the absorption in that hari naam. Otherwise hari naam can deliver from repeated birth and death, what to speak of delivery from an ordinary disease. इसलिए महाराज जी ने बड़ी सुंदर सुंदर बात बतलाई। सुनो सुनो नित्यानंद सुनो हरिदास हमार आज्ञा सर्वत्र करो प्रचार, प्रति गृह गृह करो ए दीपा, बोलो कृष्णा भजो कृष्णा और करो कृष्ण शिक्षा। और इसके बहुत सारे कारण भी बतलाए महाराज जी ने, बतलाया दोनों ही सृष्टि करता है तो सबका भरण पोषण करना उनका कर्तव्य है, लेकिन एक और बात इसमें है, श्री नित्यानंद दोनों ही
श्री नित्यन प्रभु और हरिदास ठाकुर जी दोनों ही गुरु हैं। श्री नित्यन प्रभु तो साक्षात गुरु तत्व हैं और हरिदास ठाकुर जी कौन है? स्वयं महाप्रभु जी ने कहा, क्यों करे आचार ना करे प्रचार, प्रचार करे ना करे आचार, आचार प्रचार नाम द्वि कार्य, तुम्ही जगत गुरु तुम्ही जगत आर्य। महाप्रभु जी हरिदास ठाकुर जी को संबोधन करते हुए कहते हैं, कुछ लोग आचरण करते हैं परंतु प्रचार नहीं करते, कुछ लोग प्रचार करते हैं लेकिन आचरण नहीं है, लेकिन हे हरिदास आप आचरण भी करते हैं और प्रचार भी करते हैं, इसलिए आप जगत गुरु हैं। सभी जीवों से हरिनाम की भिक्षा मांगना, भिक्षा मांगना नहीं भिक्षा देने के लिए दोनों गुरु तत्व घर घर पर गए। इदम बाहु स्फूर्ते रटति रटियान या प्रतिगृहम भज नित्यानंदम भज करु। दोनों नित्यानंद प्रभु भी आदि गुरु तत्व और श्री हरिदास ठाकुर जी भी ये जगत गुरु हैं। इसलिए ऐसा मान लिया जाता है, ध्यान से समझना, बी अटेंटिव इन दिस पॉइंट, कि शिष्य गुरु की सेवा करता है, परंतु ऐसा नहीं है। गुरु शिष्य की सेवा करते हैं। देखने में ऐसा लगता है कि शिष्य गुरु की सेवा करता है, परंतु वास्तव में गुरु शिष्य की सेवा करते हैं। जैसे एक माता पिता और उनका छोटा सा बच्चा, माता पिता कौन है? उस बच्चे के गुरु हैं, उन्होंने जन्म दिया और बच्चा उनके अधीन है। तो बच्चा माता पिता की सेवा करता है कि माता पिता बच्चे की सेवा करते हैं? माता पिता। सारा जीवन माता पिता बच्चे की सेवा करते हैं, जन्म से लेकर बड़े होने तक, उनका पढ़ाई लिखाई, विवाह करने पर, और जब वो वृद्ध काल में पहुंच जाते हैं माता पिता, तो अपना सारा जमीन जायदाद भी उसके नाम करने के लिए, उसकी सेवा के लिए सब समय उपस्थित रहते हैं, अंत समय तक उसकी सेवा के लिए उपस्थित रहते हैं। गुरु का भी यही कार्य होता है, गुरु शिष्य की सेवा करते हैं। शिष्य बालक है, बालिका है, वो गुरु के अधीन है। और गुरु क्या है? ये मंत्र दाता है। माता पिता जन्मदाता होते हैं, लेकिन गुरु मंत्र दाता है। वो इस प्राणहीन शरीर में प्राण डालने वाले हैं। ये शरीर प्राणहीन है, उसमें प्राण संचारित करते हैं अपने मंत्र के द्वारा, अपनी शिक्षा के द्वारा, उसके सभी प्रकार के अनर्थों को, उसकी भूल को सब प्रकार से ठीक करते हुए उसको इस योग्य बनाते हैं कि वो भगवान की सेवा कर पाए। इसलिए गुरु शिष्य को एक भगवान की सेवा का उपकरण, एक इंस्ट्रूमेंट देखता है। जैसे मृदंग करताल ये ना हो तो कीर्तन में आनंद और सुख ही नहीं मिलेगा, ऐसे ही सदगुरु, सैड गुरु नहीं, सदगुरु है ना, जो सदगुरु होता है वह शिष्य को एक इंस्ट्रूमेंट के रूप में देखते हैं कि इससे भगवान की सेवा होगी। इसलिए गुरु का जो वात्सल्य शिष्य के प्रति होता है, वह वात्सल्य कोई आसक्ति का कारण नहीं, वह वात्सल्य भगवान की सेवा का एक उपकरण है, उस उपकरण से भगवान की सेवा होगी। इसलिए गुरु अपने शिष्य पर वात्सल्य अफेक्शन दिखलाता है। इसलिए गुरु शिष्य की सेवा करते हैं। श्री नित्यन प्रभु श्री हरिदास ठाकुर याचकों की भांति घर घर में जाकर उनसे भिक्षा मांग नहीं रहे, बल्कि उनको भिक्षा दे रहे हैं। क्या भिक्षा दे रहे हैं? सब जगह जाकर उनसे ही बोल रहे हैं। पहले तो मंत्र दे दिया कि बोलो कृष्णा, फिर मंत्र दे दिया क्या, बोलो कृष्णा भजो कृष्णा, और फिर तीसरा मंत्र दे दिया करो कृष्ण शिक्षा। तीन मंत्र तो गुरु ने पहले दे दिया, समझ रहे हैं? तीन मंत्र तो गुरु जी ने दे दिया, और शिष्य ये तीन सूत्रों को अगर लेके चले और इसका विस्तार करे तो सारे शास्त्र इन तीन सूत्र में आ जाएंगे। बोलो कृष्ण, भजो कृष्ण, और करो कृष्ण शिक्षा। इन तीन सूत्र में समस्त शास्त्र ज्ञान इसमें आ जाता है। इसलिए गुरुदेव के संबंध में कहा जाता है, अज्ञान तिमिरंदस्य ज्ञानंजन शलाकया चक्षुरुन्मीलितं येन तस्मै श्री गुरवे नमः। इसलिए वह सूत्र के माध्यम से श्री नित्यन प्रभु हरिदास ठाकुर भले ही उनसे कृष्ण नाम की दीक्षा मांगने जा रहे हैं, परंतु उनको पहले दीक्षा प्रदान कर उन सबको योग्यता प्रदान कर उन सबको एक उपकरण देकर
नित्यम प्रभु हरदास ठाकुर उनको महाप्रभु के चरणों में उनको अर्पण कर रहे हैं। और महाप्रभु ने भले ही शिक्षा दी, लेकिन नित्यम प्रभु घर घर में जाकर क्या बोल रहे हैं, भज गौरांगो कहो गौरांगो लह गौरांगे नाम रे, भज गौरांगो कहो गौरांगो लह गौरांगे नाम रे, जय जना गौरांग भजे सैयाम सामने, जय जना गौरांग भजे नित्यम प्रभु। महाप्रभु अर्थात क्या, महाप्रभु का आदेश जो बोलो कृष्ण भजो कृष्ण, ये इसका बहुत विस्तार है, ये तो आराम से बैठकर चर्चा करने का विषय है। आज जब शाम को गुरु जी के समाज में सबसे सब आना, कितने बजे आना, 5:30 बजे। आज जब हम प्रभुपाद जी की समाधि में गए थे वहाँ पर उतना कथा नहीं हो पाई, आज केवल हम वहाँ पर केवल प्रभुपाद रूपर में कथा सुनेंगे। प्रभुपाद कौन, क्यों आए, जगत में क्या दिया, हम क्यों उनके चरण में ऋणी हैं, केवल इसी विषय पर हम बहुत सारी कथा सुनेंगे गुरुदेव का समाधि में। सभी सभी लोग 5:30 बजे 5:15 बजे सब लोग आ जाएंगे। हम लोग जाएंगे एक ही चक्र में जाएंगे, 8 तारीख को मामगाछी परिक्रमा करने का बाद हर साल जाते हैं हम लोग, एक ही चक्र जाएंगे। जिन लोगों को जाना है अब लोग अपना नाम लिखा देना सामने, अनिरुद्ध प्रभु वहाँ रहेंगे, उनका अपना नाम लिखवा देना, फिर पता चलेगा तो हम कितना बस भेजे हम बस चलेंगे। और फिर ये तो सूत्र की बात चली, इसका बड़ा विस्तार है, परंतु जानकारी कौन थे कृष्ण लीला में, अब इस विषय पर आते हैं बस 5 मिनट। जानकारी कृष्ण लीला में कौन है, ये कौन है, कौन है, कंस है। कंस किसका प्रतीक है, ध्यान से सुनना, भागवत जी में श्लोक आया, गोप्य कामो भय कंसो द्वेष चैद्य आसु निर्पा, गोपियों ने काम के द्वारा कृष्ण की प्राप्ति की, कौन सा काम होते, प्रेमेव गोपरमनम काम में अति अद्भुत प्रथम इति उद्धव आदो वंशंति भगवत प्रिय, ये कोई काम साधारण काम नहीं, काम प्रेम बहुअंतर काम अंततम प्रेम निर्मल भास्कर, गोपियों ने काम को अर्थात काम को भी कृष्ण को अर्पण करके उस काम को भी शुद्ध कर दिया, इसलिए वो प्रेम है और काम नहीं है। और कंस क्या है, वो तो भय का प्रतीक है, कंस बलवान तो है लेकिन भयभीत रहता है, कैसे, ध्यान से सुनो, माता बैठ जाओ, कंस भय का प्रतीक है, और ये भय कहां से उत्पन्न होता है, बोलते ये भय उत्पन्न होता है मन से, मन इंद्रियों का राजा है और भय उत्पन्न होता है मन से, अभिमान उत्पन्न होता है मन से, परंतु उस भय को उस मन को दमन करने वाला कौन है, बोलते वो बुद्धि है, इसलिए भगवान बुद्धि के बुद्धि के ईश्वर है, बुद्धि के वर्शिपेबल क्या बोलते इष्ट है। भगवत गीता में कृष्ण भगवान ने कहा, तेषम सतत युक्तनाम भजताम प्रीति पूर्वकम ददामि बुद्धि योगम तम येन माम उपयंतिते, भगवान बुद्धि योग प्रदान करने वाले, मन योग प्रदान करने वाले नहीं, मन संकल्प और विकल्प के चक्कर में रहता है परंतु बुद्धि मन को दमन करती है, इसलिए कंस अपने आप को बलवान तो मानता है, बलशाली मानता है, परंतु कंस सब समय भयभीत रहता है, किससे, कोई भी काली और सफेद वस्तु देखता है तो उसको कृष्ण बलराम का स्मरण आता है, इतना सब समय आविष्ट रहता है कृष्ण बलराम कृष्ण बलराम कृष्ण बलराम, तो है तो अभिमान और है तो दुष्ट परंतु भयभीत रहता है, इस उस भय को दमन करने के लिए अर्थात कृष्ण ने कंस को मारा, इसको समाप्त किया, बुद्धि ने मन को मारा, कैसे मारा, बुद्धि जो बुद्धि योग भगवान के द्वारा प्रदान की जाती है उससे मन संकल्प और विकल्प के चक्कर में नहीं पड़ता, वह मन भी इंद्रियों के द्वारा अपने उस बॉस बुद्धि के साथ
भगवान के चरणों में समर्पित हो जाता है। इसने कहा ऋषिकेनो ऋषिकेश सेवनम भक्ति उच्चते। ऋषिकेश भगवान की इंद्रिपति भगवान की सेवा इंद्र के द्वारा करना यही भक्ति है। तो बुद्धि उसी प्रकार से कार्य करती है। उसीलिए ही कंस का वध हुआ। यही कंस माँ प्रभु की लीला में चांद काजी बनकर आए। अभी भी सुना बड़ा विस्तार से मुसलमान यमन कुल में उन्होंने जन्म लिया। लेकिन इस बात को प्रतिष्ठित करने के लिए कि जय भजो से बड़ो अभक्त इनचार कृष्ण भक्ति के नाही जाति कुलादि विचार। भगवान की भक्ति में किसी प्रकार का जाति कुल का कोई विचार नहीं। अरे भगवान भी कभी किसी जाति कुल का विचार नहीं किए। यदि हम देखें श्री राम त्रेता युग में जो राम हुए क्षत्रिय जाति के ना क्षत्रिय कुल में राम जी आए तो क्या राम जी के आगे उनका सरनेम लगता है राम ठाकुर। कृष्ण गोप जाति में आए तो बोलते हैं कृष्ण अग्रवाल या कृष्ण गुप्ता नहीं बोलते ना। कृष्ण गोयल है कोई ना नहीं। राम और कृष्ण ऐसी जो भक्त जाति है वो ब्राह्मण क्षत्रिय वैश्य शूद्र नहीं। जय भजो से बड़ो जो भजन करे वही श्रेष्ठ है। इस बात को स्थापित करने के लिए वही कंस चांद काजी जब बनकर आए महाप्रभु जी उनके जीवन चरित्र में जब हम चैतन्य भागवत और चैतन्य चैतन्य पढ़े बड़ा विवेचन करें महाप्रभु जी की गौर लीला का तो महाप्रभु जी दीनहीन तो रहे लेकिन जहाँ पर क्रोध भक्त द्वेष बने जहाँ पर जो भक्ति का द्वेषी होगा या फिर जो भक्त का द्वेषी होगा वहां पर दीनता नहीं दिखलाई जाएगी। श्री कृष्ण जो संपूर्ण अभिमान रखते हैं कि मैं ही ईश्वर हूँ अपनी तर्जनी उंगली को वक्ष स्थल पर धारण करके सर्वत्र घोषणा करते हैं कि अहम सर्वस्व प्रभो मत्ता सर्वम प्रवर्ते इति मत्ता भजन्ते भाव बुद्धा भाव समन्विता। गीता में सबके सामने श्री कृष्ण कहते हैं मैं सबका ईश्वर हूँ। भागवत जी में चतुश्लोकी भागवत में तर्जनी उंगली को वक्ष स्थल पर धारण करके कृष्ण कहते हैं अहम एवसाम एवाग्रे नान्या सब असच्च परम पश्चत अहम यो अवशिष्टि सो अस्मि अहम। सृष्टि से पहले मैं था सृष्टि में मैं हूँ और सृष्टि के बाद भी मैं ही रहूंगा। लेकिन ये बात क्या कृष्ण ब्रज में कह सकते हैं सखाओं के सामने कहेंगे मैं ईश्वर हूँ? बोलते आया बड़ा कहाँ का ईश्वर उठक के पटके रख देंगे गालियां के ऊपर नित्य किया अपना पराक्रम दिखा रहे हैं। सखा कहने लगे भैया रहने दे। कृष्ण सोच रहे भैया हमने इतना परिश्रम कर लिया हमारा तो कोई गुणगान ही नहीं गाता। और सखा बोलते हैं ये तुम्हारा पराक्रम नहीं है किसका नंद बाबा के आशीर्वाद का प्रताप है। नंद बाबा जो नारायण की पूजा करते हैं आराधना करते हैं उनके आशीर्वाद से तुम्हारे अंदर बल आ जाता है। हाँ कृष्ण गोवर्धन उठा लिए तो सखों ने लकड़ियां लगा दी। बोलते तू अकेला नहीं हम भी तू अकेला क्रेडिट मत ले लियो हम भी तेरे साथ हैं चिंता मत कर। और अगर रूप गोस्वामी जी बकीर स्वामी सिंधु में बोल रहे हैं एक श्लोक में उद्धृत किया जिसमें कहा कि यदि कृष्ण तुम यदि थक जाएगा तो बताना हम श्रीराम को बोल देंगे वो गोवर्धन उठा लेंगे। जहां पर कृष्ण की बल की तुलना किसी सखा से की गई तो श्रीराम से की गई श्रीराम से क्योंकि उनके पिता के पास 11 लाख गाय हैं इसलिए श्रीराम उठा लेंगे। तो ये बात कृष्ण ब्रज में नहीं कह सकते। इसलिए कहां पर दीनता दिखलानी है और कहां पर नहीं दिखलानी टाइम प्लेस सर्कमस्टेंस समय काल परिस्थिति के अनुसार महाप्रभु जी दीनहीन रहने वाले परंतु जहां पर आवश्यकता पड़ी महाप्रभु जी ने वो क्रोध भी प्रकाशित किया। लेकिन क्रोध कहां प्रकाशित किया क्रोध भक्त द्वेष जने जहां पर कोई भक्त का द्वेषी होगा जैसे श्री देवानंद पंडित शिवास पंडित जी के चरणों में अपराध हुआ महाप्रभु क्रोध में जाकर देवानंद पंडित के भागवत को फाड़ने के लिए चले गए। वो तो भागवत पढ़ेगा भागवत को समझ नहीं सकता और ये भागवत पढ़ेगा क्रोध दिखलाया वहां पर। और दूसरा क्रोध दिखलाया चांद काजी के प्रति क्यों ये भय है। महाप्रभु जी यहां पर यह भी शिक्षा दे रहे हैं कि उस नाम संकीर्तन यज्ञ में किसी प्रकार के भय की आवश्यकता नहीं है। श्रुति नो पठितो ध्यात आर्द्र तो वानुमोदिता सद्य पुनाति सद्धर्मो दे विश्व द्रोपी। जो इस भागवत धर्म को श्रवण करता है कीर्तन करता है मनन करता है आदर करता है
और यदि कुछ भी नहीं करता परंतु उन लोगों को मान सम्मान देता है जो ये सब करते हैं, वो सिर्फ देव विश्व विरोधी है। देव कभी उसके विरोधी हो जाए और विश्व उसका विरोधी हो जाए तब भी उसका कुछ बिगाड़ नहीं सकता। महाप्रभु जी आज सब सबके साथ चलते हुए मशालों को धारण करके सब भक्तों के साथ जाकर जानका जी के स्थान पर पहुंच गए और जानका जी को महाप्रभु जी ने, मैं वो इतने डिटेल में कथा में नहीं जा रहा, महाप्रभु के संग से, महाप्रभु के क्रोध के संग से जानका जी भी परिवर्तित हो गए। प्रेम से तो बहुतों को संग प्रदान किया लेकिन क्रोध से किसको संग प्रदान किया, या तो जगाई मदाई को प्रदान किया, वह क्रोध भी थे महाप्रभु जी, वह क्रोध का प्रदर्शन था लेकिन तब भी उनको प्रेम प्रदान किया। और दूसरा चांद काजी के प्रति भी, इन महाजन के प्रति भी महाप्रभु जी ने क्रोध प्रदर्शित किया परंतु इन पर कृपा करके इनको प्रेम प्रदान किया। और यही वैशिष्ट्य है गौर परिकर का। अन्य अन्य भगवान के अवतारों के परिकर में और श्री गौर परिकर में ये वैशिष्ट्य कि गौर कृपा को प्राप्त करके उस दुर्लभ, उस सुदुर्लभ भक्ति को प्राप्त करके और उस दुर्लभ प्रेम को प्राप्त करके गौर परिकर भी और गौर कृपा प्राप्त व्यक्ति भी आगे प्रेम प्रदान कर सकता है। समझ रहे बात को? जानकाजी जी यहाँ पर साक्षात ये उदाहरण है हमारे सामने, महाप्रभु की कृपा को प्राप्त किए, प्राप्त किया, आज हम सब लोग आकर इनके चरणों में नमन कर रहे हैं, प्रार्थना कर रहे हैं कि जो प्रेम आपने प्राप्त किया श्री महाप्रभु जी से प्राप्त हो जाए। ये श्लोक में बताया धर्म शिष्य सतता परम विष्टवात धरने, सृष्टि को भी नसान बताया कि कभी किसी को यदि धर्म भी किसी ने जीवन में किया नहीं, सब समय अधर्म ही रहा है, कभी तीर्थ में गया नहीं और किसी साधु की कृपा भी उसको प्राप्त नहीं, वो व्यक्ति क्या कर रहा है? बोलते आज भी वो व्यक्ति सृष्टि कॉपी नसान दत्ते श्री हरिदास सुधा स्वाद मत्स्य पर लिप्त उच्च गायंत विलुप्त थे। बोलते वो व्यक्ति आज अपने हाथों को ऊंचा करके गाता हुआ रोता हुआ इस नवदीप धाम की धूली पर लोट पर खाता हुआ उस गौर प्रेम की भिक्षा मांगता हुआ इस नवदीप धाम से, उस गौर परिकर से और उस महाप्रभु जी से वो भिक्षा मांगता हुआ उसकी भी यही दशा हो जाए जो ऐसा करे। इतना इतना फल बताया उस व्यक्ति का, हमारे जैसे व्यक्ति जो कभी धर्म में रहे नहीं, सब समय अधर्म किया, भागवत की दृष्टि हम पर पड़ी नहीं, कभी तीर्थ भ्रमण अच्छे भाव से किया नहीं, आज हम लोग भी उन महाजनों की कृपा से, इन महाजन की कृपा से हाथ ऊपर उठाकर हम लोग भी कीर्तन करते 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 इनके चरणों में आए, एक याचक की एक भिखारी बनकर इनसे उस गौर प्रेम की भिक्षा मांगने के लिए कि वे हम पर कृपा करें और उस गौर प्रेम के आचरण और विचार में हमारी भी थोड़ा सा प्रवेश हो जाए। इन्हीं महाजन के चरणों में और अपने गुरुदेव के चरणों में हम लोग प्रार्थना करते हैं जो हमको यहाँ लाने के लिए मुख्य कारण है। गुरुदेव की कृपा ना होती, अगर उन्होंने हमको यहाँ डायरेक्शन ना दी होती तो हम कभी भी यहाँ तक पहुँच नहीं सकते। उन श्री गुरुदेव के चरणों में प्रणाम और श्री चांदका जी के चरणों में प्रणाम। बोलो सचिनंदन माता जी का कोई जप माला और एक अंग्रेजी माता जी वो पैसा मांग करके उसका प्यास भर कर ले गया, इसलिए अगर जिसको मिला तो दे देना। आप लोग अपना झोली को ठीक से रखो, अपना देखो अपना जो पैसा की जो प्यास प्यास ठीक से, बहुत सारी पकेट पकेट वाले लोग सब पकेट काट रहे हैं, हैं? इसलिए मोबाइल मोबाइल पैसा ज्यादा हो तो हम लोगों को दे देना, श्योर से नहीं देना, इसलिए सब अपना अपना चीज का सामान को ठीक से सावधान से रखा करो। अगर किसी को माला मिला होगा तो अब दे देना, माला किसको मिला हो तो चुटकी चुटकी नंबरी लग चुटकी। हरे कृष्ण श्री कृष्ण चैतन्य प्रभु नित्यानंद श्रीअद्वैत गदाधर श्रीवास आदि क्या है गौर भक्त वृंद। चलो चलो मृतन मृतन कर चलो। अरे कृष्णिया भैया कहा सब कृष्ण है, सब भाग्य ना क्या? अरे साहब इधर आ जाओ, इनको पिला बढ़िया बढ़िया सर्वोत्तम तो कहा। हरिओम ले लो, कहते हैं ले लो बिना।
श्री कृष्ण चैतन्य प्रभु नित्यानंद गौर श्री कृष्ण Thank you.